तो समाचारोमां आगळ वधीशुं। ताइवान विवाद अंगे चीन अने अमेरिका वच्चेनी खेंचताणथी सौ कोई वाकेफ छे। आ दरमियान अमेरिकाए दावो कर्यो छे कि चीनना दक्षिण चीन सागरमां रूटीन ऑपरेशन दरमियान अमेरिकी वायुसेनाना B-52 विमानने खोटी रीते रोकवानो प्रयास करायो हतो। अमेरिकी संरक्षण मंत्रालये कह्युं कि चीनना J-11 विमानना पायलटे 24 ऑक्टोबरे अमेरिकी वायुसेनाना विमानने अनप्रोफेशनली रीते रोकवानो प्रयास कर्यो हतो। चीनना विमानी झड़प एटली हती के एक समय बन्ने वच्चे मात्र 10 फूटनुं ज अंतर रही गयुं हतुं। अमेरिकानो आरोप छे कि चीननुं आ विमान उड़ावी रहेलो पायलट अत्यंत असुरक्षित अने अनप्रोफेशनल रीते अमेरिकी विमानी एकदम नजीक आवी गयो हतो अने तेने रोकवानो प्रयास पण कर्यो हतो। बन्ने विमानोनुं अंतर एटली हदे ओछुं थई गयुं के टक्कर थई जवानो पण भय सर्जायो हतो। अमेरिकी संरक्षण मंत्रालय कह्युं कि आ घटना राते बनी हती, ते समय विजिबिलिटी पण मर्यादित हती। आ कृत्य आंतरराष्ट्रीय हवाई सुरक्षा नियमोथी विपरीत छे। ભારતમાં ઇઝરાયેલના રાજદૂત નાઓર ગિલોને જણાવ્યું કે હવે સમય આવી ગયો છે કે ભારત અન્ય દેશોની જેમ હમાસને આતંકવાદી સંગઠન જાહેર કરે। ઇઝરાયેલના રાજદૂતે હમાસ વિરુદ્ધ આતંકવાદ વિરોધી કાર્યવાહીમાં ઇઝરાયેલને 100% સમર્થન આપવા બદલ ભારતનો આભાર પણ વ્યક્ત કર્યો। ગિલોને કહ્યું કે ઇઝરાયેલમાં 7 ઓક્ટોબરે થયેલા ઘાતકી હુમલા બાદ સંબંધિત ભારતીય અધિકારીઓને હમાસને આતંકવાદી સંગઠન જાહેર કરવા વિનંતી કરીએ છીએ। पीएम मोदी आतंकी हमला की टीका करनारा विश्व नेताओं पैकी एक छे। भारत समग्र विश्व में खूब ज महत्वपूर्ण नैतिक ओळख धरावतो देश छे अने आ माटे महत्वपूर्ण देशों अमारी साथे छे। 7 ऑक्टोबर ना रोज थयेला हमला बाद इजरायल अने हमास वच्चे लोहियाळ युद्ध चाली रह्युं छे, जेमां 5,000 थी वधु लोकोना मौत थया छे। અયોધ્યામાં રચાઈ રહેલું રામ જન્મભૂમિ મંદિર હવે પૂર્ણતાને આરે છે। તારીખ 22 જાન્યુઆરી 2024ના દિવસે ત્યાં ભગવાન શ્રીરામની મૂર્તિની પ્રાણ પ્રતિષ્ઠા કરવાની છે। ત્યાં માટે વડાપ્રધાન નરેન્દ્ર મોદીને સવિશેષ આમંત્રણ છે। આ જાણી વિપક્ષો ગુરુવારે ભડકી ઉઠ્યા છે। કોંગ્રેસના નેતા માને છે કે આ કાર્યક્રમમાં 2024ની ચૂંટણીની પૂર્વ તૈયારી રૂપ છે, તો આ સાથે જ પૂછે છે કે તે કાર્યક્રમ શું માત્ર ભાજપનો જ કાર્યક્રમ છે? વાસ્તવમાં તો દેશના તમામ નાગરિકો માટેનો કાર્યક્રમ હોઈ શકે। કોંગ્રેસના નેતા સલમાન ખુરશીદ આ પ્રમાણે કહેતા તેમ પણ પૂછ્યું હતું કે આ કાર્યક્રમમાં પાછળ શું 24ની ચૂંટણીનું લક્ષ્ય છે, જ્યારે શિવસેનાના નેતા સંજય રાઉતે તો ભાજપ ઉપર સ્પષ્ટ આક્ષેપો કરતા કહી દીધું કે વાસ્તવમાં તે દ્વારા 2024ની લોકસભાની ચૂંટણીની જ તૈયારીઓ ચાલે છે। સભી હિન્દુત્વવાદી સંગઠન ઓર પાર્ટીયા શામિલ થી, शिवसेना थी, बजरंग दल थी, विश्व हिंदू परिषद थी, रथयात्रा भी निकाल ली थी आडवाणी साहब ने, तो ये सबका परिणाम है कि राम मंदिर बन रहा है। खून बहाया लोगों ने, जेल में गए, मुकदमे चल रहे हैं अभी भी सभी लोगों पर। तो मोदी जी अब जाएंगे और राम मंदिर की पूजा करेंगे, लेकिन मुझे लगता है कि चुनाव आ रहे हैं, ये चुनाव की तैयारी। કતારની કોર્ટે જાસૂસીના કેસમાં 8 ભારતીયોને મૃત્યુદંડની સજા ફટકારી છે। 8 મહિના પહેલા ભારતીય નૌકાદળના 8 પૂર્વ અધિકારીઓની જાસૂસીના આરોપ હેઠળ કતારમાં ધરપકડ કરવામાં આવી હતી, તો આ ધરપકડ ગયા વર્ષે સપ્ટેમ્બરમાં થઈ હતી। આ મામલામાં ભારતીય વિદેશ મંત્રાલયે એક નિવેદન જારી કરીને કહ્યું છે કે મૃત્યુદંડનો નિર્ણય આઘાતજનક છે, જો કે ભારત સરકાર હજુ વિગતવાર આદેશ યોગ્ય કાર્યવાહી કરશે। વિદેશ મંત્રાલયે કહ્યું કે અમે 8 પૂર્વ સૈનિકોના પરિવારના સભ્યો અને કાનૂની ટીમના સંપર્કમાં છે અને તમામ કાયદાકીય મદદ ઉપલબ્ધ કરાવીશું। કોર્ટના આદેશ વિશે કતારના સત્તાધીશો સમક્ષ પણ રજૂઆત કરીશું। 8 પૂર્વ સૈનિકો દહરા ગ્લોબલ ટેકનોલોજી અને કન્સલ્ટન્સી સર્વિસ માટે કામ કરતા હતા। આ એક ખાનગી પેઢી છે જે કતારના સશસ્ત્ર દળોને તાલીમ અને સંબંધિત સેવાઓ પૂરી પાડે છે। સૂત્રો પાસેથી મળતી માહિતી પ્રમાણે ભારતીય એજન્સીઓ હવે આ મામલાને યોગ્ય મંચ પર ઉઠાવશે। કેન્દ્ર સરકારની કલ્યાણકારી યોજનાઓને સામાન્ય લોકો પહોંચાડવા માટે કેન્દ્ર સરકાર વિકસિત ભારતમાં સંકલ્પ યાત્રાની શરૂઆત કરશે। તો 15 નવેમ્બર બિરસા મુંડાની જન્મજયંતિથી નિમિત્તે ઝારખંડના ખૂંટીથી વડાપ્રધાન મોદી જનજાતિ ગૌરવ દિવસ પર આ યાત્રાની શરૂઆત કરાવશે। આ યાત્રા દેશની તમામ 2.5 લાખથી વધુ ગ્રામ પંચાયતોમાં પહોંચશે। આ માટે સરકાર દ્વારા 2500થી વધુ વિડીયો વાન શરૂ કરવામાં આવશે। સરકારી યોજનાઓનો લાભ લેતી રીતે કેવી રીતે લઈ શકાય તે વિશે પણ માહિતી આપવામાં આવશે। આ યાત્રાનો ઉદ્દેશ્ય સરકારી યોજનાઓમાં જનભાગીદારી વધારવાનો છે। તો સરકારી સૂત્રોના જણાવ્યા પ્રમાણે
आ यात्रा नो कोई राजकीय हेतु नथी, आ मात्र एक सरकारी कार्यक्रम छे। शेरी नाटको वगैरे पण योजाशे। केटलाक प्रसंगो दरमियान लोको वर्चुअल माध्यम द्वारा पीएम मोदी साथे सीधो संवाद करी शकशे। आ कार्यक्रम नो 14,000 थी वधु स्थळोए पण कवरेज करशे। लोकसभा की एथिक्स कमिटी भाजपा सांसद निशिकांत दुबे और जय अनंत देहाद्राई ने सांभळ्या बाद 31 ऑक्टोबरे महुआ मोइत्रा ने हाजर थवानो आदेश कर्यो छे। निशिकांत दुबे महुआ मोइत्रा पर पैसा ने लईने संसद में केटलाक सवाल करवानो आदेश कर्यो तो दुबे और एडवोकेट जय अनंत देहाद्राई दिवस दरमियान सांसद की एथिक्स कमिटी ने टीएमसी सांसद विरुद्ध मौखिक पुरावा आप्या। त्यारबाद तेना अध्यक्ष विनोद कुमार सोनकरे जणाव्युं कि समिति आरोपोनी तपासमां गृह मंत्रालयना अने आईटी मंत्रालयनी पण मदद लेशे। ईडीए राजस्थानना मुख्यमंत्री अशोक गहलोतना पुत्र वैभव गहलोतने फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट एटले के फेमाना नियमोना कथित उल्लंघन साथे संबंधित एक केसमां पूछपरछ माटे समन्स पाठवी छे। सूत्रोए जणाव्युं के वैभव गहलोतने शुक्रवारे जयपुर अथवा नवी दिल्ली में फेडरल एजेंसी ऑफिस में हाजर थवा माटे कहेवामां आव्युं छे। रिपोर्ट प्रमाणे ईडी द्वारा फेमा केस में मोकलवामां आवेला समन्सनो संबंध राजस्थान स्थित हॉस्पिटली समूह ट्रिटोन होटेल्स अने रिसोर्ट प्राइवेट लिमिटेड एंटरप्राइज प्राइवेट लिमिटेड अने तेना डिरेक्टर्स प्रमोटर्स शिवशंकर शर्मा रतनकांत शर्मा अने अन्य साथे संबंधित छे। केंद्रीय तपास एजेंसी ऑगस्ट महीना में 3 दिवस माटे जयपुर उदयपुर मुंबई अने दिल्ली में जूथ अने तेना प्रमोटर साथे संकळायेला परिसर में दरोड़ा पाड्या हता। आ दरोड़ा पाड्या पछी एन्फोर्समेंट डिरेक्टोरेट अज्ञात सूत्रोनी 1.2 करोड़ रूपयानी रोकड़ मळी आवी हती। मामला तो 12 साल पहले 13 साल पहले भी यही आरोप लगाए गए थे, तब भी हम लोगों ने इसका जवाब दे दिया। 12-13 साल बाद फिर इन्हीं बातों को लेकर ईडी वापस आया है तो प्रदेश की जनता समझती है कि क्यों चुनाव में जब आचार संहिता हो गई तभी इनको याद क्यों आ रही। हाँ, वो मुझे जब मैं जयपुर से रवाना हो रहा था तब मालूम पड़ा था। अरे यार, सभी लोग बैठे रहेंगे। हमारे आदरणीय प्रदेश अध्यक्ष जी के निवास स्थान पर भी ईडी के छापे पड़े हैं। राजस्थान में ईडी द्वारा पाड़वामां आवेला दरोड़ा विषे प्रतिक्रिया आपता प्रदेश मुख्यमंत्री अशोक गहलोते जणाव्युं कि केन्द्र सरकार दबाण वगर ईडी सीबीआई अहीं आवी शके नहीं। मुख्यमंत्री आरोप लगाव्यो कि केन्द्र सरकार तेमने काम करवा देती नथी, आ एक प्रकार की गुंडागिरी छे। कांग्रेस प्रदेश प्रमुख गोविंदसिंह डोतासरा और धारासभ्य ओम प्रकाश हुडला साथ संकळायेला अनेक स्थलों पर दरोड़ा पाड़वामां आव्या हता। आ स्थिति खूब चिंताजनक छे। ज्यां पण चूंटणी थाय छे त्यां एन्फोर्समेंट डिरेक्टरोए दरोड़ा पाड़े छे। तेओ गमे तेटली कोशिश करे परंतु कांग्रेस पार्टी आनाथी डरशे नहीं। आ साथे ज तेमणे दावो कर्यो कि कांग्रेस पार्टी ने 5 राज्यों की विधानसभा की चूंटणी में जीत थशे। तपास एजेंसीओनो दुरुपयोग व्याजबी नथी, तेओ मने निशान बनावी रह्या छे कारण के तेओ मारी सरकार ने पाड़ी शक्या नथी। जो हालात बना रखे हैं इथे कोई गवर्न वाले नहीं है, ये इनको गलत फहमी है। अभी तो हम और गारंटी देने जा रहे हैं, कल 5 गारंटी देने जा रहे हैं। 5 गारंटी उनको तैयारी करने के लिए 5 नेताओं को चुन ले पहले ही कि जब गारंटी कल देंगे तो परसों कहाँ का छापे डालने हैं पहले तय कर ले। अब गुंडागिरी कर रहे, गुंडागिरी है ये। ऊपर के दबाव के बगैर ना ईडी आ सकती है, ना सीबीआई, ना इनकमप्लेट जा सकती है। राजस्थानना मुख्यमंत्री अशोक गहलोते जणाव्युं कि जो राज्य में कांग्रेस की सरकार फरीवार सत्ता में आवशे तो 1.5 करोड़ परिवारों ने 500 रूपया में एलपीजी सिलिंडर आपवामां आवशे अने परिवार की महिला वडा ने 10,000 रूपयानुं मानद वेतन आपवामां आवशे। तेमणे कह्युं कि गृहलक्ष्मी गारंटीना रूप में परिवार की महिला वडा ने दर वर्षे 10,000 रूपया चूकवामां आवशे। मुख्यमंत्री अशोक गहलोते कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी की हाजरी में झुंझुनूमां एक जाहिर सभा ने संबोधित करती वक्त आ जाहेरात करी हती। राज्यनी 200 बैठकों माटे 25 नवेम्बरे मतदान थशे, जारे मतगणती 3 डिसेम्बरना रोज करवामां आवशे। तेलंगाणा विधानसभानी चूंटणी माटे कांग्रेसना नेता राहुल गांधी नवेम्बर महीनाना प्रथम सप्ताह दरमियान पार्टीना प्रचार प्रसार माटे प्रदेशनी मुलाकात लेशे। राहुल गांधी अहीं बस यात्रामां भाग लेशे तो राहुल आ यात्रा दरमियान तेलंगाणाना जिल्लाओने आवरी ले तेवी शक्यता छे। राहुल गांधी तेमनी बहन अने पार्टीना महासचिव प्रियंका गांधी साथे 18 ऑक्टोबरे
मुलुगु में जाहिर सभा योजी चूंटी प्रचार की शुरुआत करी हती। राहुल गांधी 19 और 20 ऑक्टोबर रोज विजय भेरी बस यात्रा में भाग लीधो हतो, जेमा उत्तर तेलंगाना 5 जिल्लाना विविध मत विस्तारों ने आवरी लेवामां आव्या हता। प्रदेश कांग्रेस पार्टी ना कार्यकारी अध्यक्ष महेश कुमार गौरे कह्यु के बस यात्रा नो बीजो तबक्को 28 ऑक्टोबर थी शुरू थशे, जो कि पार्टी हजु सुधी कार्यक्रम अने तेमा भाग लेना नेताओं ना नाम नक्की कर्या नथी। पार्टी द्वारा जाहिर करायेली 6 गेरंटीओ विषे लोकोने समजावा तेओ दिवस में 2 मत विस्तारों की मुलाकात लेशे, तो प्रियंका गांधी 31 ऑक्टोबरे फरीवार राज्य की मुलाकात लेशे अने महबूबनगर जिला में जनसभा ने संबोधशे। अयोध्या में राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में पीएम मोदी ने आपेला आमंत्रण पर उद्धव ठाकरे समूह ने शिवसेना ना सांसद प्रियंका चतुर्वेदी जणाव्युं हतुं के आ एक ऐतिहासिक क्षण छे, लांबा संघर्ष पछी आ राम मंदिर नुं निर्माण थई रह्युं छे, आ मुद्दे कोईए राजकारण न करवुं जोईए, आ घटनानो कोई राजकीय लाभ लेवो जोईए नहीं, कारण के आ देशनी आस्था संस्कृति साथे जोडायेलो मुद्दो छे। हुं आशा राखुं छुं के आ संघर्ष में शामिल थनारा लोकोने पण आमंत्रण आपवामां आवशे, जेमां लालकृष्ण अडवाणी अने केटलाक अन्य लोको पण शामिल छे। हुं आशा राखुं छुं के सुप्रीम कोर्टना न्यायाधीशो के जेमणे आ केसनी सुनावणी करी तेमणे पण प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रममां आमंत्रण आपवामां आवशे। शिवसेनाए पण संघर्षमां फाळो आप्यो हतो। उद्धव ठाकरे ज्यारे मुख्यमंत्री हता त्यारे अयोध्या पहोंच्या हता। मने आशा छे के दरेकने आमंत्रण आपवामां आवशे, तेने राजकारणथी अलग राखवामां आवशे अने 2024 नी चूंटणीमां तेनो उपयोग करवामां आवशे नहीं। एक ऐतिहासिक क्षण है, लंबे संघर्ष के बाद ये राम मंदिर बन रहा है, इस पे किसी तरीके की राजनीति नहीं होनी चाहिए या राजनीतिक फायदा उठाने का काम नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये देश का जुड़ा हुआ मुद्दा है, देश की आस्था का जुड़ा हुआ मुद्दा है, देश की संस्कृति का मुद्दा है। खास करके सुप्रीम कोर्ट के वो सारे जजेस हों जिन्होंने इसकी सुनवाई की, उन सबको भी निमंत्रण दिया जाएगा और शिवसेना का भी इसमें काफी योगदान रहा है संघर्ष में, तो उम्मीद करते हैं सभी को बुलाया जाएगा और राजनीति से दूर रखा जाएगा, 2024 के चुनाव में इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। देश में 5 राज्यों विधानसभा ने चूंटनी ने पगले जाति आधारित वस्ती गणती की मांग साथ राजकारण गरमायू छे, तो बिहार राजस्थान मध्य प्रदेश बाद हवे महाराष्ट्र माथी पण जाति गणती की मांग करवामां आवी रही छे। उल्लेखनीय छे कि बिहार में नीतीश सरकार द्वारा जाति गणती ना आंकड़ा जाहिर करवामां आव्या छे, जे बाद राजस्थान ना सीएम अशोक गहलोते 2 अठवाडिया पहला जाहेरात करी हती कि तेओ बिहार नी तर्ज पर राजस्थान में जाति गणती करवा जई रह्या छे। तेवी ज रीते कमलनाथे पण कांग्रेस नी सरकार आवे तो मध्य प्रदेश में कास्ट सर्वे नुं वचन आप्युं छे, जे हवे महाराष्ट्र तरफ आगळ वध्युं छे। एनसीपी सामे बढ़वो करनार शरद पवार ना जूथना नेता अजित पवार द्वारा आ मांगणी करवामां आवी छे। अजित पवार नो जूथ भाजप शिवसेना ने साथे सरकार में शामिल छे, तेमने जाति सर्वेक्षण नी मांग करीने पोताने इंडिया गठबंधन साथे जोड़ी दीधा छे। जो कि हवे सवाल अहीं ए थाय छे कि अजित पवार सरकार में रहीने नीतीश कुमार अने कांग्रेस नी भाषा केम बोली रह्या छे। तेलंगाना विधान परिषद ना सभ्य अने बीआरएस पार्टी ना नेता के कविताए जणाव्यु के आ खूब ज दुर्भाग्यपूर्ण छे કે કોંગ્રેસ પાર્ટી ખેડૂતો માટે શરૂ કરેલું રાયતુ બધુ યોજનાને બંધ કરવા માટે વિરોધ પ્રદર્શન કરી રહી છે। રાજ્ય સરકારની આ યોજના છેલ્લા 5 વર્ષથી ચાલી રહી છે અને તેમને અટકવાની વાતો કરવાનો કોઈ અર્થ નથી। જો કોંગ્રેસ પાર્ટી તેલંગણામાં સરકારની કલ્યાણકારી યોજનાઓને બંધ કરવા માંગે છે તો તેમણે પ્રદેશના ખેડૂતોને 24 કલાક મળતા વીજ પુરવઠા, પાણી અને અન્ય સુવિધાઓ પણ બંધ કરી દેવી જોઈએ। તેલંગણામાં કુલ 250થી વધુ પ્રોગ્રામ ચાલી રહ્યા છે અને તેનાથી માત્ર રાજકીય પક્ષોને બાદ કરતા તમામ લોકો ખુશ છે। આ વાતથી સ્પષ્ટ થાય છે કે કોંગ્રેસ પાર્ટી ખેડૂત અને પછાત વર્ગ વિરોધી પાર્ટી છે। Congress party has stooped to this low level, stopping the welfare schemes that farmers of Telangana and Dalits of Telangana are getting. These are not schemes introduced now. They have been ongoing schemes for last at least 5-6 years, and stopping them does not make any sense. And if you have to stop the programs in Telangana like that, then 24 hours power to farmers should be stopped, 24 hours power to houses should be stopped, 24 hours water that comes to the houses should be stopped. That Congress party is anti-farmer party, Congress party is anti-Dalit party, Congress party is anti-BC party. દિલ્હીમાં પર્યાવરણ મંત્રી ગોપાલરાયે જણાવ્યું કે પ્રદૂષણનું સ્તર ઘટાડવા માટે ટ્રાફિક સિગ્નલ પર રેડ લાઇન લોન વાહન ઓફ મિશન અભિયાન શરૂ કરવામાં આવ્યું છે।
लोक भागीदारी आधार अभियान चलावा 28 ऑक्टोबर बाराखब्बा 30 ऑक्टोबरे चांदगीराम अखाड़ा इंटरसेक्शन में नवेम्बरे तमाम 70 विधानसभा मतविस्तारों में अभियान ने चलावा 3 नवेम्बर 2000 इको क्लब द्वारा शालाओं में बाड़कों में आ विषे जागृति अभियान चलावा लोग सवारे निकले त्यार सांजे घरे पहुंचे त्या सुधी समयगाड़ा में 10-12 ट्राफिक सिग्नल में पसार थाय मोटा भागना लोग ट्राफिक सिग्नल पर पोताना वाहन बंद करता नहीं जेना कारणे 25-30 मिनिट सुधी पेट्रोल और डीजल बिनजरूरी रीते बढ़े छे झुंबेशनो उद्देश्य आदत ने बदलवानो छे जेथी लोको लाल लाइट थाय तो वाहन ना एंजिन ने बंद करी दे सियाड़ामां दिल्ली में प्रदूषण की स्थिति खूब ज चिंताजनक बनी जाए छे रेड लाइट पे इंजन चालू रखने वाले हम ही लोग हैं तो ये धीरे धीरे लोगों के मन में ये बात बैठे कि ये हमारा कैंपेन है हमें इसको चलाना है और हमें अपने गाड़ी को रेड लाइट पे बंद रखना है इसलिए इस बार इको क्लब पर्यावरण मित्र RWA सभी विधायक सभी पार्षद सभी लोग जनता के माध्यम सरकार की जगह जनता के साथ मिलकर के इस बार ये रेड लाइट ऑन गाड़ी आप कैंपेन चलाया जा रहा है। मुंबई म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ने वायु प्रदूषण नो सामनो करवा माटे मार्गदर्शिका जाहिर करी छे जे अंतर्गत समग्र शहर में कचरो अथवा अन्य कोईपण सामग्री ने खुला में सड़गावा पर प्रतिबंध मुकवामां आव्यो छे बीएमसी ना तांबा हेठना विस्तारों में खास करीने कचरा ना डम्पिंग ग्राउंड्स अने संभावित कचरो सड़गवानी जग्याओ पर क्यांय पण खुला में कचरो बाड़वा पर संपूर्ण प्रतिबंध रहेशे बिल्डरोए बांधकाम सामग्री ना परिवहन माटे फक्त ट्रैकिंग सिस्टम थी सज्ज वाहनों उपयोग करवो जोईए आ साथ ज कहेवामां आव्युं छे के तमाम बांधकाम ना स्थळों पर सीसीटीवी कैमरा लगावामां आवे जेथी ए सुनिश्चित थई शके के वाहनों में तेमनी क्षमता करता वधु सामग्री न लई जवामां आवे 70 मीटर थी वधुनी ऊंचाई धरावता तमाम प्रोजेक्ट में स्थल आसपास टीन सीट ओछा में ओछी 35 फूट ऊंची दीवाल होवी जोईए